तो आज हमारे पास ये रूबिक्स क्यूब है। इसमें आपको मैं 3 ऐसे इंपॉर्टेंट पैटर्नों के बारे में बताने जा रहा हूँ। नंबर 1 जो पैटर्न है उसका नाम आता है आपका क्यूब इन अ क्यूब पैटर्न। तो आपको जो स्क्रीन पर एल्गोरिथम दिख रही है उसको आप अप्लाई करेंगे तो आपका क्यूब पैटर्न बन जाएगा। तो नंबर 1 F L F U R U F2 L2 U dash L dash B D dash B dash L2 U। तो जो आपका पैटर्न है वो बनकर तैयार हो चुका है, क्यूब इन है क्यूब पैटर्न। अब उसके बाद जो आती है आपके बाद आती है ट्विस्ट पीक पैटर्न की, जिससे बहुत कूल पैटर्न है। आपको एल्गोरिथम स्क्रीन पर दिख रही होगी, आप उसे अप्लाई करेंगे उस एल्गोरिथम को तो आपका ट्विस्ट इन पीक पैटर्न भी बन जाएगा। तो आप एल्गोरिथम को कहीं नोट कर सकते हैं आप चाहे तो। बहुत ही औसम पैटर्न है। जो आपका ट्विस्ट पीक पैटर्न है बनकर तैयार हो चुका है। और आपको अब हम बताएंगे आपको थर्ड सबसे इम्पोर्टेंट पैटर्न की, मगर वो जानने से पहले आप हमारी वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बात आती है आपका थर्ड पैटर्न की, उसका नाम है आपको डॉट पैटर्न। 6 स्पॉट्स पैटर्न भी बोलते हैं। आप इसको 5 टाइम ऐसे करेंगे तो आपका डॉट पैटर्न बनकर तैयार हो जाएगा। ये तो बहुत ईजी पैटर्न था, मगर आपको देखने में बहुत कूल लगेगा ये पैटर्न। तो आप हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए।